सुन, जब मैं कुछ नहीं था ना, तब तू भी मुझे छोड़ के चली गई थी। जिंदगी से लड़कर हासिल की है ये कामयाबी, और इस कामयाबी की वजह से आज तो यहां पर बैठी है। ये जो गुरूर है ना, क्या क्या भी अंग्रेजी में एरोगेंस। एरोगेंस ना कॉन्फिडेंस है खुद पे।